बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। शदीद गर्मी के बाद मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में प्री मानसून की तूफ़ानी बारिशों के लंबे चौड़े सिलसिलों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। महकमा मौसम डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में शदीद तरीन गर्मी का सिलसिला जारी है। इस दौरान दिन के दर्जा हरारत पंजाब, खैबर के वस्ती ज़ेरी इलाकों और कराची समेत सिंध और बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में 5 से 6 डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा रहने का इम्कान है। इस दौरान बारिशों के लिए तैयार हो जाए। 27 तारीख से मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों लाहौर, फैसलाबाद, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खित्तों पटवार के मुख्तलिफ इलाकों, कश्मीर, गिलगित खैबर कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में प्री मानसून की तूफ़ानी बारिशें शुरू होने का इम्कान है, जिसकी शिद्दत में 28 तारीख से बारिशों के इन सिलसिलों का फैलाव पंजाब, खैबर बलूचिस्तान और सिंध समेत मुल्क के बेशतर इलाकों तक फैल जाएगा। बारिशों के इन सिलसिलों के दौरान सबसे ज़्यादा बारिशें पंजाब में होंगी, जहां 100 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिशें हो सकती हैं, जबकि प्री मानसून बारिशें मई के बाद जून के पहले हफ्ते में जारी रहेंगी। इस दौरान मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, अटक, चकवाल, जालम, सरगोदा, बावलनगर, चिश्तियाँ, फोटाबाज, पाकपतन, रहीमियार खान, राजनपुर समेत पंजाब के बेशतर इलाकों सखर, लालकना, जैकोबाद, कराची, हैदराबाद, जामशोरो, मीरपुर खास समेत उमरकोट, डिपलो, बदीन, कराची समेत सिंध के तमाम इलाकों, बलूचिस्तान के बहुत से इलाकों में बारिश का इम्कान है। इस दौरान खैबर के बालाई और वस्ती इलाकों, पेशावर, दीर, चित्राल, स्वात, एबटाबाद समेत मलिका इलाकों में शदीद बारिशों का इम्कान है, जिसकी वजह से शदीद गर्मी की लहर में वाज़ेह तौर पर कमी आने का इम्कान है।